अस्सलाम वालेकुम। तो भाई लोगों क्या हाल चाल है? ठीक ठाक, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई लोगों जैसा कि मैं आपको बोलता था भाई, हमने कमेटी डाली हुई है, कमेटी निकल आई है, ड्रोन भी आ गया है। अमेज़ोन से मंगवाया है। वैसे पुट्ठा अमेज़ोन नज़र आ रहा है लेकिन क्या करें यार, पैकिंग ही ऐसी है। तो भाई ड्रोन कल आ गया था, मैं उस दिन था मदीना में, ठीक है। तो आज मैं लेके आया हूँ, भी अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। वैसे मैंने की थी, चेक किया था, भी प्रोडक्ट अगर अच्छा ना हो ना, फिर बंदा रिटर्न की रिक्वेस्ट डाल देता है। आप लोगों के लिए फिर मैंने टेप लगा दी थी। चलो अभी इसको खोलते हैं जल्दी जल्दी से, बिस्मिल्लाह। तो भाई ड्रोन है S8S। तो अभी आपको ये बता दूं, मैंने ये फ़िलहाल इसीलिए लिया है, ये नॉर्मल है, कोई मतलब कि ऐसा कोई अच्छा ब्रांड नहीं है, बस वैसे ही लिया है क्योंकि फ़िलहाल मैंने रजिस्ट्रेशन करनी है और इसका निकलवाना है लाइसेंस। सऊदीया में भाई ऐसे ड्रोन हम नहीं उड़ा सकते, इसके लिए लाइसेंस होता है। और लाइसेंस में तकरीबन इस पूरे प्रोसेस में मैक्सिमम 6 महीने लग जाते हैं। तो मैंने अभी ये लिया है अमेज़ोन से, 420 रियाल का ड्रोन आया ये वाला। फ़िलहाल DJI का नहीं लिया मैंने कोई बड़ा वाला, क्योंकि भाई 5-6 महीने के लिए मैं क्यों ऐसे 4-5 हज़ार रियाल अपना एक साइड पे रख दूं। तो इसीलिए मैंने फ़िलहाल छोटा मोटा ड्रोन लिया। इसको पता नहीं, अब मुझे नहीं पता रजिस्टर्ड होगा गाका एप्लीकेशन में, नहीं होगा नहीं पता। तो फ़िलहाल बस इसको अभी खोलते हैं, इसका देखते हैं भाई रजिस्ट्रेशन कैसे होती है। रजिस्टर्ड अगर हो जाएगा फिर तो हमारे लिए अच्छी बात है, अगर नहीं होगा फिर हम इसको रिटर्न डाल देंगे। 15 दिन का हमारे पास अभी टाइम है रिटर्न के लिए। तो इसीलिए अभी जस्ट इसको अपना रजिस्टर्ड करते हैं अपने नाम पे। मैंने एप्लीकेशन पे अपना अकाउंट वेरीफाई कर दिया था, अकाउंट वेरीफाई हो गया था मेरा। अब ड्रोन को रजिस्टर्ड करेंगे, फिर एप्लीकेशन लाइसेंस अपना अप्लाई करेंगे। उसके लिए फ़ीस भी होती है अभी 500 रियाल। तो इसका वेट है तकरीबन तकरीबन 240 ग्राम, लिखा तो ऐसे था, अब देखते हैं। जल्दी जल्दी ओपन कर लेते हैं भाई, कुछ है भी सही का नहीं है इसमें। तो भाई और भी कैमरे लगे हुए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। तो भाई कुछ इस तरह का सीन है भाई। एक ड्रोन, मतलब कि एयरक्राफ्ट भी बोलते हैं इसको। 2 बैटरीज हैं, एक इसका रिमोट है, इसके अंदर सेल लगते हैं, ठीक है। मैंने सेल इसमें ऑलरेडी डाले हुए हैं। तो बाकी इसकी छोटी मोटी एक्सेसरीज आती है इसमें। 4 इसके पर आ जाते हैं भाई। और इसके स्क्रू वगैरह भी हैं पड़े। चलो इसको इधर डाल देते हैं भाई, फिर आपको दिखाऊंगा है। तो भाई फोल्डेबल है, फोल्डेबल बोलते हैं, क्या बोलते हैं अभी नहीं पता इसको। यहाँ से ओपन करते हैं। तो भाई इसका मैंने YouTube के ऊपर इसका पूरा तरीक़ाकार मैंने देखा हुआ है कि भाई कैसे उड़ता है, ये ना हो। अब मैं सोच रहा हूँ कि इसको धागा बांधता हूँ ऐसे, इसको उड़ाऊंगा, अगर नहीं नीचे आएगा फिर ऐसे पकड़ लूँगा, ठीक है। अच्छा, इसकी 3 बैटरीज हैं, ठीक है। 2 बैटरी ये हो गई, एक इसकी इधर से निकलती है अभी, ये देखो, ठीक है। 3 बैटरी हो गई। मुझे डर था कि एक बैटरी हो गई, लेकिन इसकी टाइमिंग भी ज़्यादा नहीं है। आई वाह। तो भाई 3 कैमरे हैं इसके, ठीक है। इधर हम वो भी लगा सकते हैं, मोबाइल। फिलहाल इसको करते हैं इधर से ऑन। ये देखा, YouTube पे मैंने तरीका देखा है, अभी उड़ाने का मुझे नहीं आता। उड़ाएंगे बाहर, मेरे ख्याल से इधर नहीं उड़ाते हैं, ये ना हो ऐसे जाए ऊपर या काम खराब ना हो जाए। वो ख्याल हो उस्ताद। भी इधर भी 2 बटन है इसके। तो भी इसको मैं फ़िलहाल ऐसे पकड़ के ना, इधर से या फिर इधर से इसको पकड़ता हूँ। हाँ, ठीक हो गया। ये अभी चल रहा है ड्रोन हमारा। ऐसे करेंगे बंद हो जाएगा।
ठीक है, ये बंद करने का तरीका है। बाकी भी इसको उड़ाएंगे बाहर, वो भी आपको दिखाते हैं भाई, फुल वीडियो है, टेंशन नहीं लेनी। इसको इसकी एप्लीकेशन भी अभी मैं कोई डाउनलोड करूँगा, अगर इसकी कोई अपडेट होगी तो वो भी कर लूँगा, क्योंकि भाई DJI के जो होते हैं ना, उसके अगर अपडेट नहीं होते, उसके एप्लीकेशन से अगर उसका सॉफ्टवेयर अपडेट होता है, पता नहीं क्या, फ़िलहाल कोई इसका नहीं पता मुझे, अगर इसकी अपडेटिंग नहीं होगी तो भाई आपका ड्रोन गिर भी सकता है। तो फ़िलहाल हम इसको कर देंगे बंद, ठीक है। मिलते हैं आपको, बाहर आ जाओ। अभी मुझे इसका जो है ना, मैंने अदर मॉडल लिखा है, देखो अभी चूज मॉडल में मैं जाता हूँ ना, S8S वाली सीरीज मेरे सामने कोई नहीं आ रही है, ठीक है। मुझे तो लगता है कि ये जो छोटे बच्चों वाला ड्रोन होता है ना, ये वो वाला है। अभी S वाले में देखते हैं, S किधर है। हम्म, ये भी S की सीरीज सारी चल रही है। एस एस S8S भी नहीं आ रहा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि भाई ये ड्रोन हमारे काम का नहीं है, हम इसको रजिस्टर्ड भी नहीं कर सकते। तो भाई मैं बाहर आ गया था, अपना गाड़ी के अंदर बैठा हुआ हूँ और ड्रोन में लेके आया हूँ। तो भाई ये ड्रोन जो है ना, इसका अभी देखो कहीं पे भी सीरियल नंबर, मैन्युफैक्चरिंग या मतलब कि कुछ भी इसका नहीं है। जैसा कि मैंने आपको दिखाया ना अभी, गाका के एप्लीकेशन के अंदर भी हमने इसका पूरा चीज़ें चेक की हैं, लेकिन भी इसका अदरवाइज जो होता है ना, मतलब कि जो कंपनी के ब्रांड के होते हैं या मतलब कोई भी मतलब अच्छे वाले होते हैं, तो उनके भी कैमरे के नीचे इधर QR कोड वगैरह या छोटी सी चिप लगी होती है, और उसमें पूरी उसकी डिटेल, अपना सीरियल नंबर, मॉडल नंबर, मैन्युफैक्चरिंग पता नहीं भाई चाइना या जहाँ का भी हो, ये है तो चाइना का, लेकिन भाई इधर कोई इस तरह की ऐसी जो चीज़ें हमें रिक्वायर्ड है ना गाका के लिए, मतलब कि हमें रजिस्टर्ड करने के लिए, वो इसकी कुछ नहीं मिल रही। मतलब कि ये नॉर्मली जो होते हैं ना, मतलब बच्चों के खेलने के लिए या जो भी, इसका मैंने अभी वीडियो भी रिकॉर्ड की है, तो इसके कैमरे का रिज़ल्ट वैसे अभी सामने स्टिकर लगे हुए हैं, इसको उतारेंगे तो फिर थोड़ा कैमरा मज़ीद क्लियर हो जाएगा, लेकिन भी कैमरे का रिज़ल्ट मुझे वैसे भी नहीं चाहिए था, मुझे जस्ट इसको रजिस्टर्ड करना था। लेकिन मुझे लग रहा है कि इसको रिटर्न करना पड़ेगा, क्योंकि भाई ये हमारे काम का नहीं है, हमें इससे कोई फ़ायदा नहीं हासिल होने वाला। क्योंकि अगर ये हमारा रजिस्टर्ड हो जाता है, इससे लाइसेंस भी हम अप्लाई कर सकते थे, सारा कुछ कर सकते थे, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई। मुझे लग रहा है कि भाई इसको रिटर्न मारो भाई, रिटर्न रिटर्न रिटर्न। अभी बाहर जो हवा चल रही है ना, वो देखो दरख्त कितना हिल रहा है, अभी इसको मैं उड़ा भी नहीं सकता। मैं अगर इसको चलाता हूँ ना, ऐसे पकड़ के रखता हूँ ताकि उड़ ना जाए। तो बहरहाल इसका देखते हैं, ट्राई मारेंगे, इसकी फ़्लाइट मारेंगे, या टूट जाएगा तो टूट जाएगा, नहीं टूटेगा तो फिर अगर बच जाएगा तो फिर इसको रिटर्न मारेंगे भाई। इसका देखो अभी ये इसके जो कॉपी है, इसके ऊपर भी कुछ भी नहीं लिखा हुआ, किधर का है, कहाँ का है, इसका सीरियल नंबर क्या है, क्या नहीं है। अभी इसका ये जो रिमोट है, रिमोट के ऊपर भी कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ। भाई इसीलिए ये ड्रोन हमारे किसी काम की नहीं है। हम कोई अब DJI का हमें अमेज़ोन में नून में मिल रहा है, लेकिन भी वो खाली एयरक्राफ्ट मिल रहा है, ठीक है। रिमोट भी नहीं मिल रहा उसका, कुछ भी नहीं मिल रहा, क्योंकि रिमोट अगर लेंगे तो फिर वो अलहदा 500 रियाल का आएगा, खाली एयरक्राफ्ट 1500 रियाल का मिल रहा है, उसकी बैटरी लेंगे तो 300 रियाल की मिलेगी, मतलब इस तरह करके 2500 3000 का बिल बनता है। तो हम अब कोई ऐसा ड्रोन देखते हैं, कोई 1000 1200 1500 की रेंज में, जो हमें पूरा एक सेट मिल जाए। लेकिन शर्त ये है कि उसका सीरियल नंबर, रिमोट का नंबर होता है, पता नहीं क्या, मतलब जो जो चीज़ें हमें यहाँ पे रिक्वायर्ड है ना, हम देखते हैं कि इसके अंदर जो गाका की एप्लीकेशन है ना, इसके अंदर कौन कौन से ड्रोन हैं, जो ड्रोन इसके अंदर ऑलरेडी एडेड हैं जिसके नाम, तो मतलब कि वो किसी ना किसी कंपनी से रजिस्टर्ड होंगे, ठीक है। तो गाका भी हमें अलाउ कर रही है कि ये वाला ड्रोन लें, तो हम वो
इधर से नाम चूज़ करेंगे, फिर हम देखेंगे हमें वो मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर वो हमें मिलता है तो फिर भाई वो लेंगे, चाहे 1000 रियाल तक भी आ जाएगा या जितने तक भी आ जाएगा हम वो लेंगे। फ़िलहाल इसको हम रिटर्न वाली भाई मारते हैं इसको रिटर्न, क्योंकि आजकल रिटर्न कर देंगे तो भाई ये जल्दी रिटर्न हो जाएगा, अदरवाइज़ ये नहीं होगा। तो मैं फिर भी इसका मज़ीद इसकी डिटेल देख रहा हूँ। अगर ये हमें गाका में रजिस्टर्ड नहीं मिलेगा, मतलब कि अगर ये गाका में रजिस्टर्ड नहीं होगा तो भाई मैं यही बोलूँगा कि भाई आप ये चीज़ सऊदी अरेबिया में नहीं ले सकते। हाँ, पाकिस्तान में ले सकते हैं, आप चला सकते हैं, लेकिन इसके कैमरे का रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं है। तो अगर आप ब्लॉगिंग के लिए, वैसे जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट सीखने के लिए अगर लेना है तो भाई ले सकते हैं, लेकिन भाई ब्लॉगिंग के लिए आप ये चीज़ नहीं ले सकते। आपको ये बोल रहा हूँ कि भाई आप भी ये नहीं ले सकते। तो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, मेरे पास मेरा ना कोई यूट्यूबर, कोई ऐसा कोई दोस्त है, ताल्लुक़दार है ना, जो मतलब कि जिसके पास ड्रोन्स हों, ना ही मेरे पास कोई ऐसा बंदा है जो मुझे इसके बारे में गाइड कर सके। अगर आप लोगों को पता है तो भाई इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मुझे एडवाइस दे दें कि कौन सा ड्रोन मैंने लेना है, अगर आप ड्रोन के बारे में जानते हो। तो भाई मैं कुछ नहीं जानता ड्रोन के बारे में। रिटर्न मारो भाई, रिटर्न रिटर्न रिटर्न। बहरहाल फर्स्ट एक्सपीरियंस है, अभी ये ले लिया है। अब मुझे ये पता चल गया कि भाई ये चीज़ें हमारे काम की नहीं है, वही चीज़ें लो जो गाका की एप्लीकेशन के अंदर जिनके नाम हैं वो ड्रोन लो, बेहतर है। ठीक है, ऐसे आप अदर मॉडल नहीं ले सकते हैं। अगर अदर मॉडल ले रहे हैं जो गाका में ऐड नहीं है, लेकिन आपने अदर मॉडल लिया है तो भाई आप वो वाला लें जिसका सीरियल नंबर, मैन्युफैक्चरिंग आईडी, पता नहीं जो जो चीज़ें भी होती हैं ना इसमें के अंदर रिक्वायर्ड होती हैं, वो मैं आपको स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ क्या क्या चीज़ें हैं। बल्कि आपने देख लिया होगा जो मैंने अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको दिखाई है। तो भाई इसमें जो जो होता है ना, मैं पहले सीरियल नंबर आता है, ठीक है, मैक्सिमम टेक ऑफ वेट या जो चीज़ें मतलब के 2.4.99 ग्राम अलाउड है, ठीक है ना, केजी मतलब के 25 केजी अलाउड है, ठीक है ना, 1 से लेके 25 केजी। और उसके बाद मैन्युफैक्चरर किधर का है, चूज़ मॉडल, उसके बाद मॉडल के अंदर बाकी और भी जो जो चीज़ें आ रही हैं ना इसमें, तो वो चीज़ें अगर होंगी तब जाके आप जो है ना ड्रोन पे बाय कर सकते हैं। लेकिन इसमें इस तरह की कोई चीज़ मुझे नहीं नज़र आ रही। मैं बार बार एक ही बातें कर रहा हूँ, आप लोग बोले भी पागल हो गया। बहरहाल भाई स्क्रीनशॉट लगा दूंगा कि क्या क्या चीज़ें इसके लिए रिक्वायर्ड होती हैं। अगर वो चीज़ें किसी भी ड्रोन में हो तो आप ले लें, अगर सऊदी अरब में आप चलाना चाहते हैं, क्योंकि जब तक ये रजिस्टर्ड नहीं होगा आपके नाम पे या आपने इसका लाइसेंस नहीं बनवाया हुआ तब तक आपको यहाँ पे अलाउ नहीं है। नहीं तो भाई इसका मुखालफा का नहीं पता, लेंगे तो पता चलेगा। 3,000 years later. तो भाई मैंने इसको पैक कर दिया है। इस ड्रोन को पैक करने का मकसद पता है क्या है, मतलब कि रिटर्न, भाई रिटर्न कर रहा हूँ इसको, क्योंकि ये हमारे काम की नहीं है, ये रजिस्टर्ड नहीं हो रही एप्लीकेशन के अंदर। हम वो लेंगे जो रजिस्टर्ड होगी, जैसा कि मैंने आप लोगों को पूरा तरीक़ाकार बताया है। तो भाई फर्स्ट एक्सपीरियंस था, गलती हर इंसान से होती है और मैंने भी गलती कर दी है। तो भाई कोई बात नहीं, क्योंकि जो न्यू चीज़ लेना आप, मैं जो आपको रिकमेंड करूँगा आप थोड़ा कम रेट में ले। अगर मैं 1000-1500 वाली लेता, लेकिन ऑनलाइन लिए रजिस्टर ये रिटर्न हो जाएगी, इसका इशू नहीं है। लेकिन भाई छोटी लें, मतलब कि कम रेट वाली लें, या चली हुई चीज़ लें, या मैं कोई देखता हूँ चला हुआ कोई मुझे ड्रोन DJI का मिल जाता है तो अच्छी बात है, तो भाई उसको हम रजिस्टर्ड कर लेंगे, उसके ऊपर सीखेंगे। अगर टूट भी जाए ना टेंशन ना हो। लेकिन अगर हम न्यू ब्रांड या ब्रांड न्यू ले लेते हैं तो फिर वो मुश्किल हो सकता है। हाँ शवेज भाई, तो बहरहाल भाई इस व्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। ये रिव्यू छोटा सा था, मैंने उड़ाई इसलिए नहीं है कि भाई अगर मैं उड़ाता हूँ गिर भी जाती है या कुछ हो जाता है तो फिर ये रिटर्न नहीं होती, इसीलिए भाई मैंने इसको नहीं उड़ाया। बहरहाल
इस व्लॉग को यहाँ पे एंड कर रहे हैं। भाई व्लॉग अच्छा लगा हो तो भाई लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। लेकिन ये वाला ड्रोन आप सऊदी अरेबिया में नहीं ले सकते, वैसे भी ना लें यार, ये वैसे भी ना लें। इसका कैमरे का रिजल्ट कोई अच्छा नहीं है, इसमें मेमोरी कार्ड नहीं लगता है। इसकी एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन में ही सेव होती है, फिर आप उससे अपनी गैलरी में सेव कर सकते हैं। बहरहाल एंड करते हैं भाई, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।